हिकअप्स का भेद खोलते हैं। कभी सोचा है ये क्यों आते हैं? हिकअप्स तब होते हैं जब आपका डायफ्रैगम, वो मसल जिससे आप सांस लेते हैं, वो थोड़ा नखरे करने लगता है। ये तब हो सकता है जब आप बहुत जल्दी जल्दी खाना खाते हैं, ज्यादा सोडा पी लेते हैं या फिर अचानक से बहुत ज्यादा खुश हो जाते हैं। आपका दिमाग हिकअप का सिग्नल भेजता है जिससे आपके वोकल कॉर्ड्स एकदम से बंद हो जाते हैं और वो आवाज आती है जो हम सब जानते हैं। तो अगली बार जब आपको हिकअप्स आए तो याद रखना, ये आपके शरीर का बस थोड़ा सा मजाकिया तरीका है कहने का कि अरे आराम से। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।